मोहित निजर लैपटॉप रिपेयर सब बंद कर घर को जावाई बाहरी कि यही समय जड़े कस्टमर तांको लैपटॉप रो स्क्रीन और कैमेरा ठीक करने पाखे आसी पहुँचले। से कस्टमर जनक एडवांस पेमेंट कले आउ चलीगले। मोहित से लैपटॉप को ठीक करने से लैपटॉप को निज घर को नहीं आसला। सबकि ठीक कर सारे से जो कैमेरा ऑन कला से कैमेरा से देखा पाइला जे तार रूम रो डोर खोला अच्छे और जो से बुलिकी देखला से डोर बंद थिला। से आउ थे जो से कैमेरा को देखला से देखा पाइला जे तार डोर बाटे गोटे भयानक जंतु ता घर भीतर को पशुचे। किंतु जो से पछ को बुली देखला से तार डोर टी बंद थिला। यापर से डरी जाए निज लैपटॉप को बंद कर देला।